वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेरी गुड मॉर्निंग जयंत। टुडे आई एम गोइंग टू स्टार्ट दैट विजन आईएएस करेंट अफेयर्स दैट्स गोइंग टू स्टार्ट फ्रॉम मे मंथ मे 2017। इट विल कीप ऑन रनिंग टिल आई विल नॉट बी एबल टू फिनिश दिस इंटायर करेंट अफेयर्स मटेरियल्स राइट फ्रॉम मे टू May to May, May 2017 to May 2018, that nothing but this series is going to run continuously. So it's a request from you guys that nothing but please be patient, be focused and stay tuned. And before starting this session, one small request from you guys that if you are new to Edusphere, do not forget to subscribe my channels, right? And do not forget to press the bell icon whenever new video gets uploaded, that you will be first subscriber and you will be able to learn lots of things, right? Let's start. This is nothing but I picked Vision IS current appear materials, right? This is from May 2017, right? That you can see that nothing but polity, right? First, second, India, international, India and world, third subsection, economy, and next fourth one, that nothing but security, and next fifth one, that's environment, sixth science and tech part, seventh social part, eighth culture part, ninth ethics, tenth miscellaneous part, right? So it contains approx 100 articles, right? So I will try to finish at most because prelims is very near, so please stay tuned, right? So today I have chosen polity parts in first, right? Let's see how much we can do, right? Be patient, stay tuned, right? Polity and constitutions, first parts, vision IS, that, and one more thing, that medium will be neither complete Hindi nor complete English, it makes English, right? Please stay tuned. Lokpal and the law, why in news? Bhaiya, Lokpal kyun news mein tha? That nothing but Supreme Court made it clear that existing Lokpal and Lokayukt Act 2013 is workable in its present form. राइट सो अब प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से क्या हो गया इम्पॉर्टेंट दैट नथिंग बट लोकपाल एंड लोकायुक्त एक्ट 2013 इम्पॉर्टेंट हो गया राइट सो यू शुड गो बैक एंड यू शुड सी इन द रिपोर्ट आप लोगों को देखना चाहिए वो क्या देखना चाहिए दैट व्हाट इज दैट लोकपाल एंड लोकायुक्त एक्ट्स इन 2013 राइट इज वर्केबल इन इट्स प्रेजेंट फॉर्म व्हाई क्लेरिफिकेशन वाई नीडेड भैया क्लेरिफिकेशन की क्यों जरूरत पड़ गई क्यों आए लोकपाल प्लीज पुट स्ट्रेस ऑन योर माइंड आंसर वेलकम क्यों आया भैया पुट स्ट्रेस इन माइंड ऑफ योर ऑटोमेटिकली यू विल गेट आंसर आंसर दैट नथिंग बट केजरीवाल अन्ना हजारे एंड ऑल ऑटोमेटिकली इट विल कम दे वर फाइटिंग फॉर लोकपाल बिल राइट रिमेंबर राइट गवर्नमेंट आर्ग्यूड दैट इन द एब्सेंस ऑफ लीडर्स ऑफ अपोजिशन सिलेक्शन कमिटी could not be constituted and it had introduced an amendment to the Lokpal Act to address the situation. Amendment से क्या दिमाग में आता है भैया संविधान में संशोधन करनी चाहिए that nothing but Lokpal Bill जो है ना उसमें कुछ संशोधन करो उसके एक्ट को क्या करो पास करो Lokpal Bill क्यों भैया दो नंबर के पैसे को पकड़ने के लिए right Lokpal Bill पास करना बहुत जरूरी है so the course clarified that nothing but Act provides for selection committee to make appointment even when it's truncated due to a vacancy, right? So think that kuch features jante hain. Let's read some important features of Lokpal and Lokayukt Act. That constitutions of Lokpal at center and Lokayukt in states. States to set up Lokayukt with a period of 365 days from the date of commencement of act. इसका मतलब ये हुआ कि स्टेट को क्या करना चाहिए एक लोकायुक्त सेट करने चाहिए
राइट स्टेट्स को सेट करने लोकायुक्त। कितने पीरियड है भैया? 365 डेज में, कब से? फ्रॉम द डेट ऑफ कमेंसमेंट ऑफ दिस एक्ट। लोकपाल में भैया रहता क्या क्या है? राइट कंपोजिशन। लोकपाल कंसिस्ट ऑफ चेयर पर्सन एंड ए मैक्सिमम ऑफ 8 मेंबर्स। लोकपाल में एक चेयर पर्सन, उसमें मैक्सिमम कितने होने चाहिए? 8 आदमी होने चाहिए, मैक्सिमम 8 मेंबर्स ऑफ 50%, विच 50% शैल बी ज्यूडिशियल मेंबर ऑफ एंड 50% मेंबर ऑफ लोकपाल शैल बी फ्रॉम SC ST OBC। समझ गए भैया? ऑफिस 50% कहाँ से होने चाहिए? 50% शुड बी ज्यूडिशियल मेंबर्स। मीन्स ज्यूडिशियल मेंबर मीन्स वॉट? कोर्ट कचहरी के मेंबर होने चाहिए ना ज्यूडिशियल मेंबर्स। 50% ऑफ मेंबर्स कहाँ से होने चाहिए? फ्रॉम SC ST माइनॉरिटीज एंड ऑल, वुमेन को भी दर्जा तो मिलना चाहिए, राइट? सो सिलेक्शन कमिटी ऑफ चेयरपर्सन एंड मेंबर्स ऑफ लोकपाल शैल बी थ्रू ए सिलेक्शन कमिटी कंसिस्टिंग ऑफ प्राइम मिनिस्टर, स्पीकर ऑफ लोकसभा, लीडर ऑफ अपोजिशन इन द लोकसभा, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, सीटिंग सुप्रीम कोर्ट जजेस नॉमिनेटेड बाई CJI, एमिनेंट ज्यूरिस्ट टू बी नॉमिनेटेड बाई द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ऑन द बेसिस ऑफ रिकमेंडेशन ऑफ द फर्स्ट 4 मेंबर ऑफ द सिलेक्शन कमिटी। इसका मतलब ये हुआ, सिलेक्शन कमिटी के बारे में बोल रहे हैं, सिलेक्शन कमिटी भी एक होता है, इसमें किसमें? लोकपाल के फीचर्स में, राइट? सिलेक्शन कमिटी का काम क्या है? इसमें कौन कौन होता है? इसका काम क्या है? चेयरपर्सन को सिलेक्ट करना, सिलेक्शन ऑफ चेयरपर्सन एंड मेंबर्स ऑफ लोकपाल, ठीक है? और कैसे सिलेक्ट करेगा भैया? दैट थ्रू ए सिलेक्शन कमिटी। सिलेक्शन कमिटी में कौन कौन रहेगा भैया? प्राइम मिनिस्टर साहब रहेंगे, नेक्स्ट लोकसभा, अभी कौन है लोकसभा? राइट इन कॉमेंट सेक्शन, राइट? लोकसभा स्पीकर कौन है? वाई टू राइट, इट्स वेरी इजी, यू कैन सी लोकसभा स्पीकर कौन है, राइट? सुमित्रा महाजन, लीडर ऑफ अपोजिशन इन लोकसभा, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, अभी तो रिसेंट में बहुत इंपॉर्टेंट हो गया चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया दीपक, वो जो जज पे 4 जज में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया दीपक मिश्रा पे ही कर दिया अटैक, क्या अटैक किया जो आओ न्यूज़ देखो। ए सीटिंग सुप्रीम कोर्ट जज नॉमिनेटेड बाई चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, राइट? एमिनेंट ज्यूरिस्ट टू बी नॉमिनेटेड बाई द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। ज्यूडिशियल ऑफ लोकपाल, प्राइम मिनिस्टर हैज ब्रॉट अंडर द प्रीव्यू ऑफ द लोकपाल ऑल इन टाइटल्स रिसीविंग डोनेशन फ्रॉम फॉरेन सोर्स इन कंटेक्स्ट ऑफ FCRA इन एक्सेस FCRA फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट इन एक्सेस ऑफ 10 लाख पर ईयर, राइट? आर ब्रॉट अंडर जुरिस्डिक्शन ऑफ लोकपाल। अब जो भैया विदेश से पैसा मंगा रहे हैं FCRA के थ्रू, FCRA क्या भी है? फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट, वो भी 10 लाख से ज़्यादा, उसको भी लोकपाल के अंदर आना चाहिए, राइट? CBI का पावर के बारे में देखते हैं। लोकपाल जो होगा ना भैया, उस किसी को नहीं छोड़ेगा, ब्यूरोक्रेसी को भी नहीं छोड़ेगा, राइट? नथिंग बट वॉट, लोकपाल विल हैव पावर ऑफ सुप्रिंटेंडेंस इन डायरेक्शन ओवर द इन्वेस्टिगेशन इंक्लूडिंग एजेंसी इंक्लूडिंग CBI फॉर फेसेस रेफर्ड देम बाई लोकपाल। इवन ट्रांसफर ऑफ ऑफिसर्स ऑफ CBI इन्वेस्टिगेटिंग केसेस रेफर्ड बाई लोकपाल विथ द अप्रूवल ऑफ लोकपाल। CBI के ऑफिसर के भी ट्रांसफर होने चाहिए केसेज इन्वेस्टिगेशन के चक्कर में, क्यों भैया? क्योंकि कुछ ऑफिसर जो होते हैं वो क्या हो जाते हैं, अपने पोजीशन पे स्टैग्नेंट हो जाते हैं, अपने पोस्ट पे स्टैग्नेंट हो जाते हैं, अपने कंफर्ट जोन में चले जाते हैं, और हमारा सिस्टम जो है थोड़ा करप्ट होता जाता है, इसलिए ट्रांसफर ऑफ CBI भी बहुत ज़रूरी है, राइट? अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टी, दिस एक्ट ऑल्सो इनकॉर्पोरेट्स प्रोविजंस ऑफ अटैचमेंट एंड कन्फिस्केशन ऑफ प्रॉपर्टी एक्वायर्ड बाई करप्ट मीन्स इवन वाइल प्रोसिक्यूशन इज पेंडिंग दिस द एक्ट लेड ऑन क्लियर टाइम्स लाइन्स फॉर प्रिलिमिनरी इंक्वायरी इन्वेस्टिगेशन एंड ट्रायल। इसका मीनिंग क्या हुआ? अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टी, इसमें ये भी है भैया, प्रॉपर्टी के बारे में थोड़ा जानकारी होनी चाहिए, इंक्वायरी करेगा भैया, प्रिलिमिनरी इंक्वायरी करेगा कितना प्रॉपर्टी है, इन्वेस्टिगेशन करेगा, ट्रायल चलेगा किस पे? इस एक्ट के थ्रू। कौन से एक्ट के थ्रू? लोकपाल एक्ट के थ्रू, राइट? लोकपाल एक्ट, ठीक है? इशूज क्या क्या है भैया लोकपाल से? किसको तकलीफ सबसे ज़्यादा आई लोकपाल बिल के चक्कर में, बहस में? भैया ऑब्वियसली मिनिस्टर्स लोगों को ज़्यादा आएगी ना, तो पॉलिटिकल लोग क्या थे,
इसमें इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे थे। सबसे बस ज़्यादा करप्ट तो वही हुआ ना, लैक ऑफ पॉलिटिकल विल, राइट। बिल पास हुआ 2016 में, राइट, 2016, राइट। सो अब बोला क्या गया, राइट, तो क्या बोला गया, सबको क्या करना पड़ेगा, अपना पब्लिक डिस्क्लोजर करना पड़ेगा अपने एसेट का, इवन इंक्लूडिंग पब्लिक सर्वेंट्स स्पॉज ऑल्सो, ठीक है, सरकारी नौकरशाहों के स्पॉज, उसके डिपेंडेंट चिल्ड्रन को भी उतना प्रॉपर्टी दिखाना पड़ेगा, फंसेंगे सब, राइट। सो थिंग दैट मोदी ने बहुत वाट लगा दी, दैट नथिंग बट नॉन कन्वर्जेंस विथ PCA, दैट नथिंग बट वेस्टिंग पावर ऑफ प्रायर सेंक्शंस विथ लोकपाल हैज बीन ऑलमोस्ट नलिफाइड विथ अमेंडमेंट्स इन प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट विच स्ट्रेंथन द रिक्वायरमेंट टू सी गवर्नमेंट्स परमिशन अगेंस्ट सेपरेशन ऑफ पावर। मीन्स इसमें क्या आएगा भैया, सेपरेशन ऑफ पावर, लोकपाल बींग एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी, राइट, अमाउंट्स टू जुडिशरी बींग प्रोपोज फॉर एग्जीक्यूटिव ड्यूटीज, राइट। ये बोल रहा है भैया दैट, और नेक्स्ट फीचर, फ्री हैंड टू स्टेट्स, दैट मिस यूज ऑफ पावर्स इन अपॉइंटमेंट। लोकायुक्त ऑफ UP रिमेंड इन द पोस्ट इवन आफ्टर वंस एक्सटेंडेड ड्यूरेशन वॉज ऑल्सो इंडेड। पावर का मिस यूज भी करते हैं कुछ लोग, एग्जाम्पल दे दिया भैया यूपी के लोकायुक्त के बारे में, दैट नथिंग बट उसका एक्सटेंड कर दिया गया पोस्ट, उसके बाद भी फिनिश हो गया ड्यूरेशन, तब भी वो अपना पावर जो है ना छोड़ नहीं रहा था। दैट एम्बिट ऑफ लोकपाल, ज्यूडिशरी इज टोटली एक्सक्लूडेड, ज्यूडिशरी इज टोटली एक्सक्लूडेड, यही तो दिक्कत है, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट इस सबकी ज्यूडिशरी को क्या है यहाँ पे एक्सक्लूड करके रखा गया, ज्यूडिशरी इज टोटली एक्सक्लूडेड, राइट। सो थिंग इज दैट व्हाट वे फॉरवर्ड क्या आएगा भैया वे फॉरवर्ड पे, दैट नथिंग बट जब लोकपाल बिल पास हुआ पार्लियामेंट से, वेल लोकपाल बिल पास किया गया पार्लियामेंट से, बहुत सारे कदम उठाए गए, वेरियस स्टेप्स नीड टू बी टेकन, क्या कदम लेने चाहिए भैया, क्या वे फॉरवर्ड में देंगे, दैट नथिंग बट बिल का प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए। दूसरा क्या होना चाहिए, दैट नथिंग बट इसके पास कुछ सपोर्टिंग बिल्स होने चाहिए, वो क्या करेगा इस एड्रेस को इशू करेगा, एड्रेस करेगा, दैट नथिंग बट हाउ टू टैकल करप्शन, सच इज सिटीजन चार्टर एंड इलेक्ट्रॉनिक पब्लिक सर्विस डिलीवरी, विसल ब्लोअर प्रोटेक्शन, जुडिशियल अकाउंटेबिलिटी। सुन के वो सीटी बजाने वाला नहीं है विसल ब्लोअर, विसल ब्लोअर का मतलब क्या हो गया, दैट कुछ गवर्नमेंट का कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट्स, कॉन्फिडेंशियल कोई यदि घूस खाते हुए पकड़ा, घूस ले रहा है कोई, ठीक है, तो घूस लेते हुए कोई देख लिया तो चुपचाप जाके विसल ब्लोअर जो होते हैं उनके गौरव सरकार वो जाते हैं सरकार को या जाके बजा देते हैं मतलब समझा ना, बजा देते हैं मतलब उनका मैं बात फॉरवर्ड कर देते हैं आगे, उनको लीगल एक्शन में आना पड़ता है। तो कुछ लोग ऐसे छुपा रुस्तम आपके आस पड़ोस में घूम सकते हैं, घूस लेते हुए थोड़ा सतर्क रहें, ठीक है, वैसे तो लेना ही नहीं चाहिए, नहीं तो अपना जो सरकार का विसल ब्लोअर प्रोटेक्शन एक्ट है उसमें क्या हो, पंगा हो सकता है। नेक्स्ट, स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस एंड नॉर्म्स नीड टू बी सेटअप टू इंश्योर दैट इंस्टीट्यूशंस ऑफ द लोकपाल डज नॉट गेट ब्राइड इन टू डे टू डे कंप्लेंट्स रिगार्डिंग एडमिनिस्ट्रेटिव इन्फ्लुएंसी करप्शन एक्सेट्रा, राइट। सो हमारे हिसाब से आपको ये समझ में आ गया होगा, आई थिंक यू अंडरस्टूड लोकपाल एंड द लॉ, राइट। लेट्स गो टू नेक्स्ट इश्यू, ये भैया नेशनल डेवलपमेंट एजेंडा। नेशनल डेवलपमेंट एजेंडा वाई न्यूज, न्यूज में था क्यों, मोदी सरकार आई तो क्या किया मोदी सरकार ने प्लानिंग कमीशन को ख़त्म कर दिया, दैट नथिंग बट 2014 में इन 2014 मोदी सरकार ने प्लानिंग कमीशन को ख़त्म कर दिया। उसके बाद क्या किया, दैट नथिंग बट देयर बाय द रिलेवेंस ऑफ द 5 ईयर प्लान एंडेड। उसके बाद मोदी सरकार ने उनका विजन था क्या, देखा देखो नेशनल डेवलपमेंट एजेंडा का विजन क्या था, विजन था 15 ईयर लॉन्ग टर्म विजन। नेक्स्ट क्या था, इट कम्बाइंड नेशनल सोशल गोल्स एंड इंटरनेशनल सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, एक्सपैंड्स बियॉन्ड द ट्रेडिशनल प्लान्स मैंडेट टू इंक्लूड इंटरनल सिक्योरिटी डिफेंस के बारे में मोदी सरकार ने बात किया। मोदी सरकार ने नीति आयोग को बोला, नीति आयोग को क्या बोला, दैट नथिंग बट भैया आप प्रिपेयर करो, क्या प्रिपेयर करो, नेशनल डेवलपमेंट एजेंडा, उसमें क्या होने चाहिए, दैट ये 15 ईयर्स का विजन होना चाहिए, 7 ईयर्स का स्ट्रेटजी होना चाहिए, 3 ईयर्स का एक्शन एजेंडा होना चाहिए। यही 3 ईयर्स एक्शन एजेंडा के बारे में बात कर रहा है नीति आयोग, रिसेंटली प्रिपेयर्ड ए ड्राफ्ट, रिसेंटली एक्शन, 3 ईयर
एक्शन एजेंडा, राइट। सो इसमें क्या हो गया, नेट विजन है, विजन क्या है, विजन है 15 ईयर्स लॉन्ग टर्म गोल का, और क्या है स्ट्रेटजी कितना है भैया 5 साल। नेक्स्ट ये यहाँ पे देखते हैं ना, सॉरी स्ट्रेटजी 5 साल नहीं है, 7 ईयर्स है, 7 साल है, और 3 साल क्या है एक्शन प्लान है। एक्शन में क्या होगा, दैट नथिंग बट ट्रांसलेट्स पॉलिसी इंटू एक्शन, पॉलिसी जितने भी होंगे उसको एक्शन में लाया जाएगा 2019 से, मतलब भी अगले एक साल बाद, राइट। अलाइंड प्रेडिक्टेबिलिटी ऑफ द फाइनेंशियल रिसोर्सेज ड्यूरिंग द 14th फाइनेंस कमीशन अवार्ड पीरियड, राइट। ठीक है, देखते हैं। नीति आयोग हैज सेलेक्टेड सम की आइटम्स फॉर इट्स ड्राफ्ट 3 ईयर एक्शन एजेंडा, दीज आर क्या है भैया सम की टर्म्स फॉर इट्स ड्राफ्ट 3 ईयर्स एक्शन एजेंडा, ठीक है। 3 ईयर्स रेवेन्यू एंड एक्सपेंडिचर फ्रेमवर्क, 3 ईयर्स नीति आयोग हैज सेलेक्टेड सम की टर्म्स की आइटम्स फॉर इट्स ड्राफ्ट 3 ईयर्स एक्शन एजेंडा, ठीक है। सम की आइटम्स फॉर इट्स ड्राफ्ट क्या है भैया 3 ईयर्स एक्शन एजेंडा का, देखते हैं। यहाँ पे 3 ईयर्स रेवेन्यू एंड एक्सपेंडिचर फ्रेमवर्क, दूसरा एनर्जी, तीसरा क्या है, थर्ड वन गवर्नेंस टैक्सेशन एंड रेगुलेशन। नेक्स्ट भैया सर खुशखबरी है किसके लिए, फार्मर्स के लिए, 2022 में क्या होने वाला है, 2022 में एट उसके इनकम क्या होने वाले हैं, डबल होने वाले हैं, जॉब भी बढ़ने वाली है, जॉब क्रिएशन इन सर्विस इंडस्ट्री सर्विसेज, राइट। अर्बन डेवलपमेंट और शहरी का विकास होने वाला है, रीजनल स्ट्रेटजी दैट नथिंग बट देख लो भैया नॉर्थ ईस्ट में जाओ घूमने के लिए, है ना, नॉर्थ ईस्ट कौन सा, सेवन सिस्टर्स, राइट डाउन इन कमेंट सेक्शन सेवन सिस्टर्स किस किस स्टेट्स को बोलते हैं, ठीक है। और नॉर्थ ईस्ट डेजर्ट एरियाज कोस्टल रीजन्स जहाँ जहाँ थोड़ा टफ लाइफ है ना वहाँ पे उसका स्ट्रेटजी को बढ़िया करने के लिए, हिमालय रीजन्स में, राइट। सो अर्थक्वेक प्रोन एरियाज आर देयर, राइट। कुछ एरिया ड्रॉट है, सूखाग्रस्त है, कुछ कोस्टल एरिया के बारे में बात कर रहे हैं, कुछ एरिया में क्या है केवल रेत ही रेत है, रेगिस्तान है जस्ट लाइक राजस्थान है, और वहाँ पे क्या होना चाहिए सरकार का स्ट्रेटजी फॉलो होना चाहिए, राइट। सो नेक्स्ट ट्रांसपोर्ट एंड डिजिटल कनेक्टिविटी दैट नथिंग बट व्हाट, ट्रांसपोर्टेशन भी बढ़िया होना चाहिए, किधर होना चाहिए, और वहाँ पे हमारे स्टेट में इंडिया में क्या होना चाहिए, ट्रांसपोर्टेशन बढ़िया होना चाहिए, फुल एंड डिजिटल कनेक्टिविटी होनी चाहिए सब जगह, ठीक है। वाईफाई वाईफाई लगना चाहिए हमारे हिसाब से शायद, ठीक है ना, लग जाए तो बढ़िया है, देख लेना अपने गाँव में या वहाँ पे क्या है वाईफाई लगाया नहीं लगाया, वाईफाई कनेक्टिविटी है कि नहीं। फैसिलिट पीपीपी, जब मैं पीपीपी देखता हूँ ना मुझे क्या है पीपीपीपीपीपी समझ में नहीं आता है, पीपीपीपी मीन्स दैट एक चीज समझ लो, ट्रिपल पी परचेजिंग पावर पैरिटी, राइट। रीइन्फोर्सिंग रोल ऑफ इंडिया इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी लिमिटेड IIFCL, ठीक है। लो कॉस्ट डेप्ट इंस्ट्रूमेंट को क्या करना है, इंट्रोड्यूस करना है भैया, सस्ते में सामान मिलना चाहिए, सस्ते लो कॉस्ट डेप्ट इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। ऑपरेशनलाइज नेशनल इन्वेस्टमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर फंड NIIF, नेशनल इन्वेस्टमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर फंड, ठीक है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी क्या होना चाहिए, सबसे पहले जितने भी स्कीम सरकार के लॉन्च होते हैं ना उसका एक डेटाबेस बनना चाहिए, ठीक है। और नए नए स्कीम्स आने चाहिए किस बेस पे, साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे, ठीक है। इनोवेशन फाउंडेशन, ठीक है, उस पर नए नए इनोवेशन वर्क होने चाहिए, ठीक है। सिग्निफिकेंस विथ ए मोर ओपन एंड लिबरलाइज्ड इकोनॉमी द प्लानिंग एजेंडा हैज़ टू बी चेंज्ड अकॉर्डिंग टू द रिसेंट इकोनॉमिक रियलिटीज, मतलब सिग्निफिकेंस क्या है कि अभी जो हमारा देश का जो इकोनॉमिक रियलिटी है ना उस हिसाब से थोड़ा फास्ट चल रहे हैं हम लोग, ठीक है। सो कॉम्प्रिहेंसिव प्लान की ज़रूरत है, लेकिन यदि कॉम्प्रिहेंसिव प्लान लॉन्ग टर्म के लिए सोचा जा रहा है ना तो ये हमारे देश के लिए अच्छा ही बात है, बुरा बात नहीं है। शॉर्ट टर्म में तो थोड़ा तकलीफ तो होगा ही, आगे चल के कुछ साल बाद सब बढ़िया हो जाएगा। तो यही बोल रहे हैं मल्टी सेक्टोरल अप्रोच इंक्लूसिव एंड सस्टेनेबल इकोनॉमी। अब चलते हैं भैया इंटीग्रेटेड केस मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम के पास, इंटीग्रेटेड केस मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम, फिर से बोल रहा हूँ ICM, देखो ICMIS फुल फॉर्म में इंटीग्रेटेड केस मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम। कौन इंट्रोड्यूस किया भैया, UPSC हिसाब से सोच सकते हैं ना, इसको इंट्रोड्यूस कौन किया, क्यों न्यूज में था, एपेक्स कोड भैया ने, एपेक्स कोड इंट्रोड्यूस व्हाट ICMIS सिस्टम, एपेक्स कोड इंट्रोड्यूस ICMIS सिस्टम दैट नथिंग बट इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम। क्यों भैया, क्यों आया भैया, फॉर डिजिटल फाइलिंग, डिजिटल फाइलिंग, ठीक है।
तो उसमें क्या होता है, इसमें फंक्शन ऑफ ICMIS है दैट नथिंग बट इंटीग्रेटेड केस मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम दैट इंक्लूड, इसमें क्या होता है ऑप्शंस फॉर ई फिलिंग केसेस दैट नथिंग, इसमें क्या होना चाहिए, ई मीन्स ई स्टैंड फॉर इंटरनेट ना, सो विद द हेल्प ऑफ इंटरनेट फिलिंग दैट चेकिंग लिस्टिंग डेट्स केस स्टेट्स ये सब क्या होता है आसानी से काम हो जाएगा अपना, दैट नथिंग बट केस स्टेटस ऑनलाइन सर्विस ऑफ नोटिस समन्स ऑफिस सपोर्ट्स एंड ओवरऑल ट्रैकिंग ऑफ प्रोग्रेस ऑफ ए केस फाइल्ड विथ द एफेक्स कोर्ट रजिस्ट्री, ऑनलाइन गेटवे फॉर पेमेंट ऑफ कोर्ट फी एंड प्रोसेस फी एंड ऑनलाइन कोर्ट फी कैलकुलेटर, देखो कितना फायदा हो जाएगा, मीन्स कोर्ट में जाते ही सबसे पहले क्या करेंगे हम, पता कर लेंगे कितने पैसे लगने वाले हैं, कौन बताएगा, ऑनलाइन कोर्ट फी कैलकुलेटर, ठीक है, सारे ट्रांसपेरेंट हो जाएंगे, ट्रांसपेरेंसी आ जाएगी सिस्टम में, यही बेनिफिट है भैया इसका, सिस्टम में क्या हो जाएगा तकलीफ कम होगी इंसान को, ठीक है, दोनों को, दैट नथिंग बट एडवोकेट के लिए भी प्रॉब्लम कम नहीं, प्रॉब्लम नहीं रहेगा और हमारे पर्सन इंडिविजुअल पर्सन के लिए भी कम नहीं, कोई दिक्कत नहीं होगा, ट्रांसपेरेंसी लाएगी, ईजी एक्सेस आसानी से काम हो जाएगा, केस के बारे में सारी जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं इजली, ऑब्वियसली डिजिटल होगा तो काम तो बढ़िया ही होगा ना, टाइम कम लाएंगे, रिड्यूसिंग टाइम इन फिलिंग द प्लेसिंग्स राइट, ये है नेक्स्ट आर्टिकल ICT विजन डॉक्यूमेंट 2025, ICT डॉक्यूमेंट ICT विजन क्या है भैया, किसका, इलेक्शन कमीशन आया किससे, ICT विजन डॉक्यूमेंट 2025 के साथ, बोलता क्या भैया, ये बोल रहा है दैट स्ट्रेटजी फॉर एडॉप्टिंग रिसेंट टेक्नोलॉजी एंड कंसोलिडेटिंग एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी इन इलेक्शन इकोसिस्टम, देर आर फोर मेजर कंपोनेंट्स ऑफ ICT 2025, पहले जो इलेक्शन हो रहा था अभी जो इलेक्शन हो रहा है दोनों में क्या हो गया, टेक्निकल डिफरेंस आ गया ना, सिस्टम चेंज हो गया ना, कौन सा मालूम होगा ना, वोट VVPAT मशीन सब आ गया, ठीक है, दैट नथिंग बट उसमें क्या होगा इंटीग्रेटेड सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन GIS एनालिटिक एंड इंटीग्रेटेड कॉन्टैक्ट सेंटर राइट, नेक्स्ट IT इंट्रोड्यूस किया डेटा सेंटर, IT सिक्योरिटी डिजास्टर रिकवरी नॉलेज मैनेजमेंट कैपेसिटी बिल्डिंग एंड सोशल मीडिया एंगेजमेंट, आई थिंक इट्स ईजी फॉर यू, आप खुद से पढ़ लीजिएगा इसको। हम चलते हैं म्यूनिसिपल बॉन्ड में, म्यूनिसिपल बॉन्ड क्या हुआ एक्चुअली, सरकार ने क्या किया थोड़ा सा लोभ दिया किसको, 94 सिटीज में क्या किया गया, सर्वे किया गया, ठीक है, उसमें क्या किया 94 सिटीज ऑल ओवर इंडिया उसमें क्या सर्वे किया गया, ठीक है, 14 स्टेट जो है ना उसको क्रेडिट रेटिंग मिला, ठीक है, रिसीव क्रेडिट रेटिंग्स फ्रॉम एजेंसी। अब UPSC में क्वेश्चन आ सकता है किस एजेंसी ने दैट नथिंग बट क्रेडिट रेटिंग दिया, ठीक है, दैट नथिंग बट क्राइसिल CRISIL क्राइसिल एज ए पार्ट ऑफ द प्रिपरेशन फॉर इशूइंग म्यूनिसिपल बॉन्ड, म्यूनिसिपल बॉन्ड इशू किया, क्यों किया म्यूनिसिपल बॉन्ड इशू आगे देखते हैं, और इसमें क्या किया, इट रेटेड द सिटीज कवर्ड अंडर स्मार्ट सिटी मिशन एंड वट अमृत मिशन, ठीक है, गॉट इट, 55 ऑफ दिस सिटीज गॉट इन्वेस्टमेंट ग्रेड, 94 में से 55 जो है ना उसको क्या मिला इन्वेस्टमेंट ग्रेड रेटिंग, 39 को क्या मिला क्रेडिट रेटिंग बिलो BBB-, अब तो ये दिमाग में आएगा ना भैया BBB- क्यों लिखा हुआ है, देखते हैं BBB- AA+ जो होता है ना उस ए स्टार्ट हुआ AA+ से फिर AA, AA-, A+, AA-, ठीक है, अब ए से बी में जाएंगे BBB+ BBB, BBB-, फिर एक भी कम हो गया BB+, फिर प्लस हट गया BB, फिर माइनस BB-, फिर एक भी हटा BB+, फिर बी, ठीक है, अंडरस्टूड, तो होता है क्या कि इसमें हमको देखने ज़्यादा नहीं याद करना, कहाँ से याद होगा ज़्यादा, सबसे टॉप पे A+ पे कौन आया, सबसे टॉप पे रैंकिंग पे न्यू दिल्ली म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन एंड नवी मुंबई एंड पुणे राइट, सबसे नीचे कौन है भैया भद्रक उड़ीसा, ठीक है, थोड़ा ऊपर जाओ B+ में हजारीबाग झारखंड एंड दैट नथिंग बट बारी पंडा एंड पूरी उड़ीसा, ठीक है, इसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, चलिए तो फ़ायदा क्या हुआ दैट देखते हैं आगे, इसका रेटिंग का कुछ मोटो तो होगा ना, नीड क्या है, इंडियन सिटीज इज लेस देन 1% ऑफ GDP, हमारे देश का जो एक साल का पूरा होता है ना एट कॉस्ट ऑफ दैट वे प्रोडक्शन दैट नथिंग बट GDP में पढ़ा होगा ना आपने, इकोनॉमिक्स में पढ़ेंगे GDP के बारे में, ठीक है,
ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ठीक है। सो नेट रिजल्ट, सिटी डू नॉट हैव एडिक्वेट फाइनेंशियल ऑटोनॉमी, सिटी के पास ज़्यादा तो पैसे का दिक्कत है, ये बोल रहा है। दैट नथिंग बट बैकग्राउंड कमिटी ऑन अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर हेडेड बाई एसर जज आलूवालिया 2011, एक जज आलूवालिया थे 2011 के, ठीक है। उन्होंने एस्टिमेट करके बताया, क्या बताया, दैट भारत का सिटी जो है ना वो उसको ज़रूरत है कितनी पैसे की, 14 ट्रिलियन रुपीज़। देखो भैया कितने पैसे चाहिए, एट कॉन्स्टेंट प्राइस, प्राइस भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। म्यूनिसिपल बॉन्ड कौन रिलीज किया, सीबी, ठीक है, 2016 में। म्यूनिसिपल बॉन्ड क्या होगा, दैट इन इंडिया वो टैक्स फ्री स्टेटस एंजॉय करेगा, ठीक है। और म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन नीड टू हैव इन्वेस्टमेंट ग्रेड क्रेडिट रेटिंग एंड मस्ट कंट्रीब्यूट एट लीस्ट 20% ऑफ द प्रोजेक्ट कॉस्ट। अब कंडीशन है ना भैया, कौन कौन स्टेटस, कौन कौन स्टेट्स दैट टैक्स फ्री स्टेटस इंजॉय करेगा, जो अपने प्रोजेक्ट कॉस्ट का 20% जो है ना दैट मस्ट कंट्रीब्यूट 20% ऑफ देयर प्रोजेक्ट कॉस्ट, प्रोजेक्ट कॉस्ट का 20% कंट्रीब्यूट करना है, ठीक है। एंड डिफॉल्टर भी नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि बैंक का पैसा लेके बैठे हुए हैं, ठीक है। एक साल पहले तक का क्रेडिट हिस्ट्री उसका बढ़िया होना चाहिए, सारे लोन क्लियर होने चाहिए, ठीक है। उसका पूरा फुल एसेट कवर होना चाहिए, ठीक है। और सेपरेट स्क्रॉप अकाउंट दैट नथिंग बट बैंक वैंक से बढ़िया रिलेशन होना चाहिए, बैंक का पैसा लेके नहीं बैठना है, ठीक है। 2017 में क्या है, 3 ईयर्स एक्शन एजेंडा डॉक्यूमेंट ऑल्सो टॉक ऑफ यूटिलाइजिंग म्यूनिसिपल बॉन्ड मार्केट, ठीक है। ये बोल रहा है कि दैट नथिंग बट 3 एक्शन एजेंडा जो था ना, पहले भी दिखाया था, दैट नथिंग बट दिस डॉक्यूमेंट्स में भी बात हो रही है, क्या बात हो रही है, यूटिलाइजिंग म्यूनिसिपल बॉन्ड मार्केट। सिग्निफिकेंस, इसके फायदे क्या क्या हैं, सिग्निफिकेंस दैट नथिंग बट लो कॉस्ट बोरोइंग एडवांटेजेस फॉर यूएलबी, यूएलबी क्या होता है भाई, अर्बन लोकल बॉडीज, राइट। उसका क्या, लो वायबिलिटी, लॉन्ग जेस्टेशन पीरियड, लो टू मॉडरेट कॉस्ट रिकवरी, हायर द रेटिंग ऑफ कॉरपोरेशन लोअर इज द इंटरेस्ट एंड कॉस्ट ऑफ बोरोइंग, ठीक है। म्यूनिसिपल बॉन्ड, म्यूनिसिपल बॉन्ड आर नेसेसरी फॉर द फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस, म्यूनिसिपल बॉन्ड्स आर नेसेसरी फॉर फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस ऑफ द यूएलबी अर्बन लोकल बॉडी। चैलेंजेस क्या क्या आ सकते हैं, ठीक है। सो जो बॉन्ड इन्वेस्टर है ना, उसको विश्वास नहीं है इस पे, दैट क्यों, क्यों नहीं विश्वास है इस म्यूनिसिपल बॉन्ड पे, भैया है तो सरकारी ही ना, तो क्या है, डिस इंसेंटिवाइज्ड द अडॉप्शन ऑफ म्यूनिसिपल बॉन्ड्स, उनका कुछ फिजिकल इंटरेस्ट भी लाई नहीं कर रहा है इसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए, ठीक है। इट कैन ऑल्सो बी सोर्स ऑफ इनइक्वलिटीज, इनइक्वलिटी डेवलप कर देगा ना, ठीक है। सो दैट बेटर रेटेड म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन कुछ हो जाएगा, लोअर रेटेड म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, तो एक स्टेट दूसरे स्टेट को, एक सिटी दूसरी सिटी को क्या है, हीन भावना से देगा ना, बोलेगा भैया तुमको जो है तुम्हारा रेटिंग बहुत खराब चल रहा है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, इट कैन बी सोर्स ऑफ इनइक्वलिटी डेवलप कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट, वे फॉरवर्ड बेस्ट प्रैक्टिस, डेवलपमेंट बैंक ऑफ साउथ अफ्रीका, डेवलपमेंट बैंक ऑफ साउथ अफ्रीका यूज कर रहा है ब्लैंक बैलेंस शीट को, ठीक है, क्या सपोर्ट करने के लिए, टू सपोर्ट म्यूनिसिपल बॉन्ड इशू, ठीक है। बेस्ट प्रैक्टिस, डेवलपमेंट बैंक ऑफ साउथ अफ्रीका यूजिंग इट्स बैलेंस शीट टू सपोर्ट म्यूनिसिपल बॉन्ड इशूज, डेनमार्क के पास एक एजेंसी है क्या, प्रोटेक्ट करने के लिए बॉन्ड होल्डर को, बॉन्ड इन केस ऑफ वन सिटी इन द पूल डिफॉल्ट्स, ठीक है। जापान फाइनेंशियल क्रॉप्स फॉर जापान फाइनेंशियल कॉरपोरेशन फॉर म्यूनिसिपल फिनांस हैविंग ए सॉवरेन गारंटी एक्सेट्रा शुड बी अलाउड बाई इंडिया, म्यूनिसिपल बॉन्ड शुड बी सीन एज ओनली वन पार्ट ऑफ द सिटी फिनांसेज, ठीक है। सिटीज नीड टू जनरेट मोर रेवेन्यू एज वेल एज गेट मोर यूनाइटेड फंड्स फ्रॉम द मनी कलेक्टेड थ्रू द न्यू GST, फॉर ऑल दिस सिटी एडमिनिस्ट्रेशन नीड टू बी एम्पावर्ड, ठीक है। अब चलते हैं भैया, रेस्ट्रिक्शन ऑन ट्रेड इन कैटल, ये जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन है हमारे इंडिया में, बिकॉज इंडिया क्या है, सेक्युलर स्टेट है, सेक्युलर कंट्री है, ठीक है। सो द थिंग वहाँ पे क्या हो जा रहा है, बात हो रही है कि हर जाति के नागरिक होते हैं, ठीक है। यहाँ पे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हम सब हैं भाई भाई, ठीक है। तो उसमें क्या है,
कि सबका डूल्स अलग है ना, तो कुछ है जो मुर्गा का आता है ठीक है, तो कोई है तो बकरी का आता है, तो कोई है तो भेड़ का आता है, कोई है गाय का आता है, कोई भैंस का आता है, कोई क्या है, सब तो अपना अपना है ना सिस्टम है बना हुआ ना ठीक है। तो उसमें सरकार ने लगा दी अड़चन, सरकार ने लगा दी टांग, टांग लगाने थे ना, काय को टांग लगाने थे, बोल रहे भैया जो है ना अब जानवर को तकलीफ देना बंद कर दो, उसको ऐसे काटना बंद कर दो, तकलीफ देना बंद कर दो, दैट नथिंग बट प्रिवेंशन ऑफ क्रूएल्टी टू एनिमल एक्ट ठीक है, एनिमल रूल्स एक्ट ठीक है, प्रिवेंशन ऑफ क्रूएल्टी टू एनिमल एक्ट मीन्स एनिमल से क्रूएल्टी दिखाना बंद कर दो। 1960 में ही आया था ठीक है, उसमें क्या किया गया, कुछ ना कुछ मॉडिफिकेशन किया गया होगा, जो फिर से आया प्रिवेंशन ऑफ क्रूएल्टी टू एनिमल्स राइट। यहाँ पे पंगे हो गए, कहाँ पे, दो जगह पंगे हो गए, एक तो सिटी के बॉर्डर पे, एक तो स्टेट के बॉर्डर पे, एक कहाँ पे आ गए, एक और इंटरनेशनल बॉर्डर पे ठीक है। कि इंटरनेशनल बॉर्डर पे क्या हो रहा था, जैसे आप इंडिया नेपाल का बात करोगे ना, इंडिया नेपाल में क्या होता है, इंडिया से नेपाल कैटल को सप्लाई किया जाता है, क्यों, क्योंकि एक फेस्टिवल होता है नेपाल में जिसका नाम है गांधी माई फेस्टिवल। गांधी माई फेस्टिवल में क्या होता है, बलि प्रदान किया जाता है, किसका, दैट नथिंग बट कॉब फेलो सब का क्या होता है, बलि प्रदान किया जाता है। तो उसमें क्या होता है, अब बिजनेस बन गया ना, तो इंडिया से क्या होता है मास लेवल पे बफेलो को सप्लाई किया जाता है कहाँ पे, नेपाल। अब सोच लो कि सरकार ने नियम बना दिया, क्या नियम बना दिया सोचो, दैट बॉर्डर से कुछ डिस्टेंस पे क्या है, वहाँ पे कोई भी सेलिंग खरीद बिक्री किसका, गाय भैंस या कोई भी जानवर का नहीं हो सकता है ठीक है, और स्टेट बॉर्डर के पास भी नहीं हो सकता, मतलब एक स्टेट से दूसरे स्टेट में ट्रांसपोर्ट दैट ट्रांसफर ऑफ एनिमल्स के लिए क्या करना पड़ेगा, हमको सरकार से परमिशन लेने पड़ेंगे, और एक कंट्री से दूसरे कंट्री में भेजने के लिए सरकार से परमिशन लेने पड़ेंगे। इससे क्या होगा, सरकार के डेटाबेस में रहेगा कितने एनिमल्स कहाँ से कहाँ गए, और सरकार ने क्या नियम बना दिया, आप यदि घर में कोई एनिमल्स को रख रहे हो मीन्स उसको उसका पिंजरा जो है ना जहाँ पे आप उसको बंद करके रख रहे हो, केज, वो केज क्या होना चाहिए, केज छोटा नहीं होना चाहिए, केज का साइज उसके कंफर्टेबिलिटी के हिसाब से होना चाहिए, उसको फुल प्रोटेक्शन आपको प्रोवाइड करना है, उसको यदि तकलीफ हुई जाके ऐसे नहीं कि लेके मार्केट में बेच दिया जाके ठीक है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसका प्रोटेक्शन, उसके हेल्थ का प्रोटेक्शन करना ठीक है, प्रॉपर वैक्सीनेशन लगाना, और वेटनरी डॉक्टर से प्रॉपरली आप जाके उससे क्या करना है, उससे चेकअप कराते रहना है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जब तक गाय भैंस दूध दे रही है ठीक है ठीक है, नहीं दूध देने बंद की बेच दिया, गलत बात है ना, जो कहाँ बेचा, जहाँ पे बूचर खाने में जाके उनको काट के क्या किया, खाने के रूप में लोग यूज करने लग गए, सोचते हैं ये गलत है थोड़ा सा ठीक है, गलत तो है लेकिन यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से और भी कुछ जानना बहुत ही जरूरी है ठीक है। ये जो नियम आया यूपीएससी दैट प्रिवेंशन ऑफ क्रुएल्टी टू एनिमल एक्ट 1960, इसमें क्या है कि पेन नहीं होने चाहिए, सफरिंग कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए जानवर को ठीक है, लेकिन ये जम्मू कश्मीर भैया में वहाँ पे जम्मू कश्मीर स्टेट में क्या है ये काम नहीं करता है ठीक है, किसके भी अंदर आता है MOEF ठीक है, दैट मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट के अंदर आता है ठीक है। सो ये सब तो बता दिया मैं अभी तुरंत आपको, ये भी बता दिया तकलीफ नहीं होनी चाहिए, ये मालूम होना चाहिए, दैट डिस्ट्रिक्ट अप्रूवल ऑफ डिस्ट्रिक्ट एनिमल मार्केटिंग मॉनिटरिंग कमेटी, इन कमेटी नाम याद कर लेना, डिस्ट्रिक्ट एनिमल मार्केट मॉनिटरिंग कमेटी ठीक है, वो जो बताया था ना बॉर्डर पे, दैट इंटरनेशनल बॉर्डर के 50 किलोमीटर के दूरी तक कोई भी मार्केट नहीं लेना चाहिए एनिमल मार्केट, स्टेट बॉर्डर के 25 किलोमीटर डिस्टेंस तक कोई एनिमल मार्केट नहीं होनी चाहिए ठीक है, ये सब बता चुका हूँ मैं। हाँ स्लॉटर हाउसेस, तकलीफ हुई ना किसको, दैट जो मीट का बिजनेस कर रहा था उसको तकलीफ हुई ना, उसके बिजनेस ठप हो गए ना ठीक है, जो जो चमड़े का वो बेल्ट वेल्ट बनाता था लेदर, उसको कहाँ से मिलते थे चमड़े, बूचर खाने से, स्लॉटर कॉस स्लॉटर जहाँ पे भैंस भैंस को काटा जाता था वहाँ से क्या होता था, उसके मीट से सेलिंग कर दिए जाते थे, उसके स्किन जो है ना लेदर फैक्ट्री वाले को क्या ट्रांसफर कर दिया जाता था ठीक है, वो क्या करते थे चप्पल जूते बनाने के काम में, लेदर के बेल्ट वेल्ट बनाने के काम में, बैग वैग बनाने के काम में क्या उसका यूज करते थे ठीक है। अब क्या हो गया, कंज्यूमर को भी तकलीफ हुई थोड़ी सी, दैट नथिंग बट उसको एक सस्ता खाना मिलना क्या हो गया, गरीबों को बंद हो गया, सस्ते में मांस मिल जाता था जो कि खा देते थे गरीब लोग भूखे, जो भूखे नहीं सोते थे वो प्रॉब्लम हो गया। इंडिया को भी तकलीफ हुई, इंडिया पैसे कमाता था सब पूरे वर्ल्ड विश्व को बीफ एक्सपोर्ट करके बोल सकते हैं ठीक है,
कितना 30,000 करोड़ कमाता था, ठीक है, नुकसान तो हुआ ही, इन्वायरमेंट को भी नुकसान हुआ कैसे, देखो अब सारे कैटल तो प्रोडक्टिव नहीं है ना, कुछ तो अनप्रोडक्टिव है, तो कहा जाता है कि जितने भी एनिमल्स हैं, जितने भी कॉस रेटर्स हैं, उसमें से केवल 5 से 10% ही प्रोडक्टिव होते हैं, बाकी अनप्रोडक्टिव हैं, ठीक है, तो हमारे इन्वायरमेंट के लिए भी थोड़ा सा खतरा तो है। सो थिंग इज दैट व्हाट इन्वायरमेंटल कंसर्न्स दैट इन्वायरमेंट एंड सैनिटेशन के बारे में बात कर रहे हैं, अदर इशूज विद द रूल्स, ठीक है, पढ़ लेना इजी है, कुछ आर्टिकल्स आ रहे हैं यहाँ पे तो ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं ऑटोमेटिक यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से। केसेस दे रखा है दैट MH कुरैशी वर्सेस स्टेट ऑफ बिहार केस, एटलीस्ट नाम भी लिख दोगे ना यूपीएससी मेंस में, ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा, जब जब भी आया ना कॉस लॉटर्स एक्ट पे डिस्कशन कुछ भी, तो उसमें क्या करना है, या प्रिवेंशन ऑफ क्रुएल्टी एक्ट नाम लिख देना, 1958 MH कुरैशी वर्सेस स्टेट ऑफ बिहार केस, दैट 1996 दैट नथिंग बट हसमतुल्ला वर्सेस स्टेट ऑफ मध्य प्रदेश, नेक्स्ट 2005 स्टेट ऑफ गुजरात वर्सेस मिर्जापुर मोती कुरैशी कसाब जामत केस, ठीक है, ये याद कर लेना, इसमें देख लेना कुछ खास नहीं है इसलिए मैं डिस्कस नहीं कर रहा इसको। नेक्स्ट आर्टिकल इंटरनेशनल कंपैरिजन प्रोग्राम, इंटरनेशनल कंपैरिजन प्रोग्राम में क्या दे रखा है, ICP इंटरनेशनल कंपैरिजन प्रोग्राम, यूनाइटेड नेशन का एक, यूनाइटेड नेशन में क्या है दैट नथिंग बट यूनाइटेड नेशन स्टेटिस्टिकल कमीशन है, यूनाइटेड नेशन स्टेटिस्टिकल कमीशन क्या किया उससे, उसके अंदर क्या है, वर्ल्ड बैंक ने क्या किया एक ICP चलाया, ICP मतलब नाम से ही पता चल रहा है इंटरनेशनल कंपैरिजन प्रोग्राम, मींस इंटरनेशनली कंपेयर करना है एक कंट्री के दूसरे कंट्री से क्या GPPPP चल रहा है, PPPP आया ना, PPCT बजी ना, PPPP PPP दैट नथिंग बट पी फॉर परचेजिंग, पी फॉर पावर, पावर पी फॉर पैरिटी, PPP के बिहाफ से परचेजिंग पावर पैरिटी के बिहाफ से एक कंट्री को दूसरे कंट्री से कंपेयर करना है, ठीक है, GDP के हिसाब से एक कंट्री को दूसरे कंट्री से कंपेयर करना है, बहुत बढ़िया, ठीक है, GDP कंपेयर अक्रॉस कंट्रीज कर दिया, ठीक है, और क्या क्या, विच इन टर्न कैन बी यूज टू कंपेयर, और किसके बिहाफ से कंपेयर कर सकते हैं, इकोनॉमी का साइज क्या है, ठीक है, इकोनॉमिक वेलफेयर ऑफ द पॉपुलेशन, ठीक है, प्रोडक्टिविटी देश का कैसा जा रहा है, ठीक है, इन्वेस्टमेंट पोटेंशियल, ठीक है, इंसिडेंस ऑफ पॉवर्टी, ठीक है, मीन्स पॉवर्टी मेजरमेंट भी कर लिया, इकोनॉमी का साइज भी देख लिया, देश का इकोनॉमी का साइज किस देश का बढ़िया किस देश का खराब है, ठीक है, इंटरनेशनल कंपेरिजन, ठीक है, तो इसमें क्या है कौन सी मिनिस्ट्री इसके अंदर आती है वो इंपॉर्टेंट है जानना, यूपीएससी में पूछ देता है, मिनिस्ट्री ऑफ स्टेटिस्टिक एंड प्रोग्राम इम्प्लीमेंटेशन, मिनिस्ट्री ऑफ स्टेटिस्टिक्स एंड प्रोग्राम इम्प्लीमेंटेशन ऑल ओवर दी कंट्री, ठीक है। अब चलते अगले आर्टिकल, थोड़ा फास्ट जा रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे हैं ना, मैं इसे अभी 1 साल का पढ़ाना है तो स्पीड तो बढ़ना ही पड़ेगा, आप थोड़ा सा फास्ट हो जाइए। प्रिवेंटिव डिटेंशन क्या है दैट सुप्रीम कोर्ट क्या था, एक प्रिवेंसिव डिटेंशन ऑफ ए पर्सन के बारे में बात किया था, ठीक है, ब्रांडिंग ही में गुंडा मियरली बिकॉज ऑफ नॉमिनल नॉमिनल नॉर्मल सॉरी नॉर्मल लीगल प्रोसेस इज इनफेक्टिव एंड टाइम कंज्यूमिंग कर्विंग। इसमें क्या है कि हमको यूपीएससी के लिए थोड़ा सा आर्टिकल देखना है कौन कौन आया था और एक्ट देखना है, लैंड ग्रैबर्स एक्ट ये उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, ये आर्टिकल देख लेना आर्टिकल 14, 19, 21, 22 क्या कहता है, ठीक है, और इसमें लिबर्टी ऑफ सिटीजन कैसे इफेक्ट हो रहा है, एब्यूज ऑफ डिस्क्रिशनरी पावर बाय एग्जीक्यूटिव, ठीक है, इससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो है ना दैट ये इम्पोर्टेंट पर हो जाता है। सेपरेट ट्रायल फॉर डिस्टिंक्ट ऑफेंसेज, सेपरेट ट्रायल ऑफ डिस्टिंक्ट ऑफेंसेज, ज्वाइंट ट्रायल इज एन एक्सेप्शन, ज्वाइंट ट्रायल कहाँ पे दिमाग में आएगा, ज्वाइंट ट्रायल जब भी आया ना दिमाग में बाबरी मस्जिद केस ले आना, ठीक है, और थोड़ा थोड़ा दिमाग में आ जाएगा, ठीक है, कुछ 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 क्या बहुत कुछ आ जाएगा, देखते हैं बैकग्राउंड क्या था। फ्रॉडर स्कैम इन्वॉल्व फ्रॉडलेंट विदड्रॉन ऑफ अराउंड 1,000 करोड़, अब क्या है कोई मंत्री जो है ना एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट का वो क्या किया है 1,000 करोड़, हे भगवान इतना पैसा कहाँ से निकाला होगा, ठीक है, लेकिन एक साथ नहीं निकाला, पकड़ा जाता तुरंत पार्ट बाय पार्ट, थोड़ा इस स्टेट से थोड़ा उस स्टेट से थोड़ा इस स्टेट से थोड़ा उस स्टेट से हर जगह से थोड़ा उस डिस्ट्रिक्ट से थोड़ा इस डिस्ट्रिक्ट से अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से क्या क्या थोड़े थोड़े पैसे
कुछ कुछ इंटरवल के बाद निकाल दिया, ठीक है, बाद में पकड़ा गया वो, दैट नथिंग, उस पर केस फाइल हुआ, ठीक है, कि वो 1,000 करोड़ का घपला कर रखा है, घोटाला कर रखा है, अंडरस्टूड, स्कैम किया है, फॉर्डर स्कैम, ठीक है। अब सुप एपेक्स कोर्ट पे आ गई प्रॉब्लम। एपेक्स कोर्ट क्या बोला, एक पर्सन को सोचो क्या बोलना चाह रहा हूँ, एक पर्सन को, अब क्या, एक बार एक आदमी का आपने मर्डर कर दिया, ठीक है, जाके फिर क्या किया, दूसरा आदमी का मर्डर कर दिया, फिर आपने तीसरा आदमी का मर्डर किया, जैसे कसाब को फांसी हुई ना, कसाब ने क्या किया था, बहुत उन लोगों को मार दिया, वैसे गलत है ना, बहुत गलत है, भगवान न करे कितनों का, कितने निर्दोषों की जान गई, बस एग्जाम्पल के लिए समझाना चाह रहा हूँ, एक ने मल्टीपल का मर्डर किया, मतलब एक इस सेम ऑफेंस के लिए एक इंसान को क्या है, सजा जो है ना बार बार नहीं मिल सकती। अब उसी पे हो गया डिस्कशन हमारे यूपीएससी के लिए, हो गया इंपॉर्टेंट, दैट आर्टिकल 20 सब क्लॉज 2 क्या बोलता है, नो पर्सन शैल बी प्रोसिक्यूटेड पनिश्ड फॉर द सेम ऑफेंस मोर देन वंस। इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, और इसमें हमको ज़्यादा जानना क्या है, सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला इस पे, क्या मैटर दिया है, दैट वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दैट ओनली वन ट्रायल ऑफ वन फॉर वन कॉन्स्पिरेसी फॉर सेपरेट ऑफेंस वुड इनेबल द एक्यूज पर्सन टू गो अनडैमेज एंड कमिट नंबर ऑफ ऑफेंसेज, ठीक है, और अदर रिलेटेड इश्यू, हाँ ये पढ़ते हैं आर्टिकल 122। आर्टिकल 122 क्या बोलता है, दैट नथिंग बट सुप्रीम कोर्ट, आर्टिकल 122 क्या बोलता है, स्टेट दैट सुप्रीम कोर्ट इन द एक्सरसाइज ऑफ इट्स ज्यूरिस्डिक्शन मे पास सच डिक्री और मेक सच ऑर्डर एज द नेसेसरी फॉर द डूइंग कंप्लीट जस्टिस इन केस कॉज और मैटर पेंडिंग बिफोर इट, ठीक है। सो आर्टिकल 142 दैट कुछ तो गलती हुई है पहले, भाई माफ़ कर देना, इधर कहीं पे मैं बोल दिया था बाबरी मस्जिद केस जॉइंट ट्रायल पे, माफ़ कर देना, गलती हो गई, सॉरी, ठीक है। अब ये चलते हैं आर्टिकल 142, आर्टिकल 142 जो है ना, यहाँ पे है क्या, ये जानना जरूरी है ना, सुप्रीम कोर्ट इन एक्सरसाइज ऑफ इट्स ज्यूरिस्डिक्शन मे पास सच डिक्री और मेक सच ऑर्डर एज इट इज नेसेसरी फॉर डूइंग इनकम्प्लीट जस्टिस इन एनी कॉज और मैटर पेंडिंग बिफोर इट, ठीक है। सो फ्रीक्वेंट यूजेज ऑफ आर्टिकल 142 बाई द एपेक्स कोर्ट इन वेरियस केसेस सच एज हाईवे लिक्वरमेंट, ठीक है, हाईवे के आसपास इस दारू को बंद कर दिया, ठीक है, एट 2 बाबरी मस्जिद डेमोलिशन केसेस, ठीक है। इसके कॉजेज क्या हो सकते हैं, आर्टिकल 42 एक सोर्स नहीं है अनलिमिटेड पावर का, ठीक है, देयर शुड बी सेल्फ रिस्ट्रेंट इन यूजिंग इट, दैट द ऑर्डर अंडर आर्टिकल 142 डज नॉट अमाउंट टू जुडिशियल ओवररीच, ठीक है, अफेक्ट राइट्स ऑफ सिटीजन टू जजमेंट अफेक्ट राइट्स ऑफ एक्यूज इन वन केस एंड रेंडर्स लैक्स ऑफ पीपल अनएम्प्लॉयड इन अदर। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, यदि एक इंसान पे 2 जजमेंट आ जाए ना, तो उसके क्या है, उसके राइट्स को धक्का पहुंचता है, ठीक है, बहुत लोग अनएम्प्लॉयड हो जाते हैं ना, अब बहुत दिन तक जेल में रख लिया, उस पर ट्रायल चल रहा है चल रहा है चल रहा है, भैया उसका भी तो कोई परिवार है, भले उसने एक छोटा से छोटा ही गुनाह क्यों ना किया हो, लोग जेल में सड़ते रह जाते हैं, ठीक है, तो देखो उसका भी कोई परिवार है ना, ऐसे में क्या होता है, बहुत लाखों पीपल क्या हो जाते हैं, अनएम्प्लॉयड रह जाते हैं, पुलिस की काम तो, पुलिस तो पकड़ के जेल में बंद कर दिया, अब बाकी काम किसका शुरू होता है, जजमेंट का, जज, हाई कोर्ट, सिविल कोर्ट, डोमेस्टिक कोर्ट एंड वॉट सुप्रीम कोर्ट, सब चलते रहता है उसका लाइफ, सुप्रीम कोर्ट में तो लाखों केस पेंडिंग में है, इसका नंबर कब आएगा, ये भी बात है ना, तो ज़िंदगी कट जाती है एक केस लड़ने में, तो बेटर है क्राइम करो ही नहीं, इसके चक्कर में मत पड़ो, बस पढ़ाई करो बस। अनकॉन्स्टिट्यूशनल इट इज अगेंस्ट द डॉक्ट्राइन ऑफ सेपरेशन ऑफ पावर्स, ठीक है, अनसर्टेनिटी अबाउट द डिस्क्रिप्शन एज इन एपेक्स कोर्ट दैट नथिंग, 31 जजेस सीट इन 13 डिवीजन, 31 जज जो है ना सीट बैठ रहा है किसमें, 13 डिवीजन में, ठीक है, और 3 to decide, 3 to, और 3 to decide द केसेज एंड ईच बेंच इन इंडिपेंडेंट ऑफ अनदर, ठीक है, सही है। एपेक्स कोर्ट जो है ना 142 इन गुड वे सच एज यूनियन कार्बाइड केस, क्लीनसिंग, ताजमहल गंदा हो रहा था ना पॉल्यूशन के कारण, ग्रीनरी तो हरा हरा धब्बा, उसको साफ करने पे केस हो गया था, रिजर्व
अंडर ट्रायल इन जेल, ठीक है, और ये सब ये थोड़ा एग्जाम्पल याद रख लेना, उसको जस्टिस मिलने चाहिए बढ़िया से। वही बोल रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन बेंच के बारे में बात कर रहे हैं कि 5 जज कॉन्स्टिट्यूशन बेंच, अभी भी बात चल रहा है, रिसेंटली न्यूज़ में है कॉन्स्टिट्यूशन बेंच के बारे में बात करने, बार काउंसिल के बारे में बात हो रहा है अभी रिसेंट, वो जो 4 जजेस और मिलके सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन दीपक मिश्रा पे क्या कर दिया, कुछ पंगा हुआ ना, झगड़ा हो गया, डिस्प्यूट्स बिटवीन जजेस, ठीक है, उस पर भी बार काउंसिल 7 मेंबर्स का बना है, ठीक है, वो देख लेना बाद में। तो थिंक इज दैट वॉट डिक्रीज अराउंड आर्टिकल वन, मीन्स आर्टिकल 142 क्या हो गया हमारे यूपीएससी के लिए, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो गया, जो बच्चे बैठ रहे हैं एग्जाम में उसको क्या है बहुत बहुत जरूरी है, ये पढ़ लेना आर्टिकल 142 क्या कहता है, क्या कहता है आर्टिकल 142, आर्टिकल 142 स्टेट्स दैट सुप्रीम कोर्ट इन द एक्सरसाइज ऑफ इट्स जुरिसडिक्शन मे पास सच डिक्री और मेक सच ऑर्डर एज इज नेसेसरी फॉर डूइंग कंप्लीट जस्टिस। एक वर्ड में बोले तो आर्टिकल 142 कहता है कंप्लीट जस्टिस होनी चाहिए किसी भी केस में, इन केस ऑफ मैटर, कोई भी मैटर हो भैया कंप्लीट जस्टिस चाहिए, नहीं बोलते हैं जज के पास जाके मुझे न्याय चाहिए, मुझे कंप्लीट न्याय चाहिए, मुझे न्याय चाहिए जज साहब, मुझे न्याय चाहिए, कहाँ से, 142 से, 142 से न्याय चाहिए, कैसा न्याय चाहिए, कंप्लीट जस्टिस, ठीक है। जुडिशियल कॉन्फ्लिक्ट कंडक्ट, ये तो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और कॉमेडियन वाला बात है ना, ठीक है, ऐसे तो हमारे संविधान में लिखा हुआ है कि जज को रिमूव करने के लिए जैसे प्रेसिडेंट को रिमूव करते हैं वैसे हाई कोर्ट जज, सुप्रीम कोर्ट जज सबको इम्पीच किया जाना चाहिए, ठीक है। लेकिन एक भैया कलकत्ता हाई कोर्ट के एक जज थे, कौन थे, जस्टिस कर्णन, उसने क्या किया, उसने डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जज को ही दी धमकी, बोला क्या, दैट तुमको 6 साल की, 5 साल की, तुमको और 6 अदर दूसरे जज को 5 साल की जेल हो जाएगी, किसके, दैट SC ST एक्ट के तहत, ठीक है। अब ये तो हो गया किस पे, पूरे सिस्टम पे बात उठ गई ना, पूरे सुप्रीम कोर्ट इंस्टीट्यूशन में बात उठ गई, तो जस्टिस कर्नर को दिमागी सौंड घोषित करके क्या कर दिया गया, उसको जेल भेज दिया गया, कितने दिन के लिए, 6 महीने के लिए जेल भेज दिया गया, ठीक है। तो हुआ क्या, हमारा संविधान कहता है कि जज को इम्पीचमेंट करने के लिए बहुत टफ टास्क है, बहुत टाइम टेकिंग टास्क है, बहुत पैसे खर्चे होते हैं उसमें, ठीक है, उसके लिए अलग से 2/3 मेजोरिटी स्पेशल मेजोरिटी का बात होता है, पूरे लोकसभा राज्यसभा में वोटिंग किया जाता है, ठीक है, तो उसमें अभी ज़्यादा डीप में नहीं जाना है, जाके पढ़ लेना लक्ष्मीकांत में, ठीक है, इम्पीचमेंट ऑफ जज ऑफ हाई कोर्ट, ठीक है, उसमें बहुत पंगा है, ठीक है। लेकिन इसका तो कोई इज्जत ही नहीं दिया गया, क्यों, आप तो पब्लिक मीडिया से कन्फ्रेंस नहीं कर सकते हो, कर्णन को बोलने ही नहीं दिया गया, रोक लगा दिया गया, मीडिया के पास आप नहीं जा सकते हो, और उसके रिलेटेड कोई न्यूज़ चैनल पे न्यूज़ दिखा नहीं सकते हैं, वो भी उस पर इम्पीचमेंट कर दिया गया, तो मीडिया भी बैन कर दिया गया और जस्टिस कर्णन पे भी बैन कर दिया गया, बेचारा छुपा छुपा भागा फिर रहा था इधर से उधर, एयरपोर्ट का भी बोल रहा था विदेश चला गया, कोई बोल रहा था काठमांडू चला गया, कोई बोल रहा था इंडिया में, कोई बोल रहा था मद्रास में, चेन्नई में, ठीक है, छिपा हुआ है, लेकिन कितना दिन छिपा रहेगा, पकड़ा तो जाएगा ही, पंगा जो कर लिया, क्या पंगा किया, दैट नथिंग बट इधर डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जज पे ही उंगली उठा दी, फिर किस पे उठा दिया, सुप्रीम कोर्ट के जज पे, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया पे, बोल दिया भैया तुमको 5 साल के जेल भेज दूंगा, ठीक है। लेकिन कोई भी धमकी एक बार दो बार देता है, कोई बार बार गलती करेगा तो छोड़ेगा नहीं ना, अब यहाँ पे क्या हो गया, जज ने उसको 5 महीने 6 महीने के लिए जेल में भेज दिया, यही सब कहानी लिख रखी है इसमें। और जस्टिस कर्णन पे जो फ्रीडम ऑफ स्पीच एक्सप्रेशन का पंगा हुआ है अपना, उसको मतलब एक्सप्रेशन सही से दिखाने दिया गया, सुप्रीम कोर्ट ने उसके साथ पक्षपात कर लिया, ठीक है, उसको मीन्स ओपनली उसको सब काम करने को नहीं मिला, बोलने का उसका राइट छीन लिया एक तरह से ना, ठीक है, तो वही सब है इसमें लिखा हुआ, और पढ़ लेना भैया, ठीक है, और चलते हैं, तो हो गया ना, हाँ, तो पॉलिटी मेन सेक्शन का हो गया खत्म, ठीक है। और फ्रॉम नेक्स्ट आई एम गोइंग टू पिक दैट नथिंग बट वन ऑफ दी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दैट इंटरनेशनल इंडिया वर्ल्ड, ठीक है, तो ये एक दिन में मैं इसको ख़त्म कर दूंगा, सो बेटर रहेगा आप इसको पहले से पढ़ के रखिए, तो समझ में क्या है ज़्यादा आ जाए और याद भी हो जाए, दोबारा खोलने की ज़रूरत ना पड़े, ठीक है। और अगर आप न्यू सब्सक्राइबर हैं, फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, तो यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को, एडवेस्पेयर को
सब्सक्राइब करें। यदि मेरा चैनल पढ़ाना अच्छा लगा तो आप नोटिफिकेशन बेल आइकन को नोटिफाई करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ठीक है। और क्या करें, इस वीडियो को लाइक करें, और क्या करें अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें, और क्या करें बहुत ही मन लगा के पढ़ाई करें और IAS प्राप्त करें, ठीक है। जय हिंद, जय भारत। सी यू नेक्स्ट वीडियो।